हेलो लेजेंड्स, कैसे हैं आप सभी का स्वागत है इंग्लिश चैप्टर रिव्यू के एकदम नए एपिसोड में। आज के एपिसोड में हम क्लास 9 के चैप्टर नंबर 3 द लिटिल गर्ल के चैप्टर को हम एक्सप्लेन करेंगे विद नोट्स। इस चैप्टर के राइटर का नाम है कैथरीन मैन्सफील्ड। मुझे पता है आप बहुत दिनों से बायोग्राफी टाइप चैप्टर्स पढ़ के बहुत बोर हो रहे होंगे, राइट? पर आज बात अलग है। आज हम एक रियल चैप्टर को पढ़ने जा रहे हैं जब इसमें सिर्फ स्टोरीज होगी, नॉट अ बायोग्राफी। ओके, लेट्स स्टार्ट इट। केजिया एक लिटिल गर्ल है जो कि अपने फैमिली के साथ रहती है और उसकी फैमिली में फादर, मदर और ग्रैंड मदर है। ओके, और उनके घर में एलाइस नाम का एक कुक भी रहा करता है। केजिया के लिए उसके फादर एक फिगर टू बी फियर्ड यानी कि डरावने इंसान थे जिससे उसे बहुत डर लगता था और उसे वो अवॉइड करना पसंद करती थी। जानिए क्यों। ओके, उसके फादर जब ऑफिस जाते थे उससे पहले उसे एक कैजुअल किस दे के जाते थे और जब वो वापस आते थे वर्क से तब वो उन्हें ऑर्डर देते रहते थे, जैसे कि उनके शूज ओपन करो, सॉक्स ओपन करो, टी लेके आओ, बहुत सारे ऐसे काम। ओके, और उसे एक सीढ़ियों के पास में ही खड़ा रहना होता था कि वो उनके ऑर्डर सुन सके। ओके, पर उसकी केजिया की मदर थी जो उसे मोटिवेट करती थी कि आप एक अच्छी लड़की हो, यू आर अ गुड गर्ल, आपको अपने फादर की बहुत सारी बातें माननी चाहिए जैसे कि एक छोटी लड़की करती है। ओके, केजिया को उसके फादर बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते थे। कुछ रीजंस हैं कि वो बहुत ही बड़े थे, उनके हाथ बहुत बड़े थे और उनकी गर्दन भी बड़ी थी, और सबसे बड़ी बात जब वो माउथ ओपन करते यौन यानी कि उबासी के लिए तब वो उसे एकदम बड़े से जाइंट यानी कि मॉन्स्टर टाइप लगते थे। संडेज के डे जब अपनी ग्रैंड माँ के साथ स्पेंड करती थी टाइम, तो उसकी ग्रैंड माँ कहती थी कि जाओ नीचे अपने फादर मदर के साथ कुछ टाइम स्पेंड करो। पर जब भी वो जाती, हमेशा की बात है, वो दोनों या तो कभी रीडिंग करते रहते थे और उसके फादर तो मोस्टली सोफा पे रेस्ट किया करते थे अपने हैंडकरचिप को अपने सिर पे रखे, मुंह पे रखे। ओके, एक दिन की बात है जब केजिया की ग्रैंड मदर ने उसे कहा कि तुम्हारे फादर का बर्थडे आने वाला एक हफ्ते बाद, और उसने कहा कि क्यों ना तुम एक पिन कुशन बना लो उसके लिए एज अ गिफ्ट येलो सिल्क से। और केजिया ने कुछ ऐसा ही सोचा। जब उसने एक येलो सिल्क से जब कुशन बनाने की कोशिश की तो उसने 3 साइड्स को स्टिच तो कर दिया। फिर वो सोचा कि आखिर मैं उसमें क्या डालूं, तो फिर वो गई अपने मदर के बेडरूम में। उसने देखा कि कुछ बहुत सारे पेपर्स पड़े थे। उसने सोचा इसका क्या काम हो सकता है, तो चलो इसे क्यों ना हम अपने यूज कर लिया जाए। वैसे उसने किया, उसने बहुत सारे पेपर्स को लिए, उन्हें फाड़ा और उसे फिल कर दिया और उसने 4th साइड को भी स्टिच कर दिया। ओके, इतना कुछ तो ठीक ही था, लेकिन रात होते ही बहुत कुछ खराबी हो गई, यानी कि बहुत सारे ह्यू एंड क्राई यानी कि बहुत शोर शराबा घर में मच गया था। जानिए क्यों। वो इसलिए हुआ था क्योंकि जो पेपर्स केजिया ने यूज किए थे वो उसके फादर की स्पीच के पेपर्स थे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट थे। जब केजिया की मदर ने पूछा कि ऐसा क्या हुआ, तो केजिया ने बता दिया कि हाँ मैंने वो पेपर फाड़े थे, जिससे वो बहुत गुस्सा हो गई और उसे अपने फादर के पास लेके गई। उसके फादर बहुत ही गुस्सा हो गए थे। फिर उन्होंने एक रूलर यानी कि एक बड़ी सी स्केल निकाली और केजिया के पिंक लिटिल हैंड्स पे जोर से मार दिया। और उसी के बाद केजिया को वो हमेशा की तरह बहुत ही ज़्यादा नफरत हो गई अपने फादर से, और वो तो ये भी सोचने लग गई कि भगवान ने आखिर क्यों बनाए फादर्स को इस दुनिया के अंदर। ओके, फिर उसको लगा कि सारे फादर्स एक जैसे ही होते होंगे, लेकिन उनके पड़ोस में, उनके नेबरहुड में मिस्टर मैकडोनल्ड नाम के एक इंसान रहते थे और उनके 5 चिल्ड्रंस थे, 2 डॉटर्स और 3 बेटे सन्स थे। ओके, वो उनके साथ हमेशा खेलना पसंद करते थे और केजिया उनको देखती रहती थी। और फिर केजिया को सोचा कि हाँ, दुनिया में सिर्फ उसके फादर जैसे ही फादर नहीं होते, दुनिया में बहुत अलग तरह के भी फादर्स पाए जाते हैं। ओके, ये थे केजिया के ओपिनियंस फादर्स पे, जो कि आप अच्छी तरह से आप समझ गए। आई थिंक आप क्वेश्चन लिख सकते हैं। नेक्स्ट ये हुआ कि अचानक से एक दिन केजिया की मदर बीमार पड़ गई थी और उसकी दादी माँ और उसकी मदर को हॉस्पिटल जाना पड़ा था। केजिया को एलाइस के साथ अकेले घर पे रुकना पड़ा था और उसके फादर रात को आए थे। केजिया को बहुत डर लगता था और उसे डर था कि कहीं अगर से डरावने सपने यानी कि नाइटमेयर आ गए तो वो क्या करेगी, क्योंकि एज यूजुअल तो वो अपनी ग्रैंड माँ के साथ रहती थी, पर आज तो वहाँ पर थी ही नहीं। ऐसा ही हुआ कि रात के टाइम केजिया को एक नाइटमेयर आ गया। उसके अंदर उसे एक इंसान अपने नाइफ और रस्सियों के साथ उसके पास आता हुआ दिखा, जिससे वो डर के उठ गई और ग्रैंड माँ चिल्लाने लग गई, रोने लग गई। ये सुनकर उसके फादर वहाँ पर दौड़े आए और पूछा कि आखिर ये क्या हुआ तुम्हें केजिया। उसे डर लग रहा था। फिर उसके फादर ने सोचा कि उसे अपने पास ले जाना चाहिए। केजिया को उठा के उसके फादर उसके बेडरूम में लेकर चले गए ताकि उसे ज़्यादा डर नहीं लगे। जब वो उन्हें साथ में लेके गए तो उन्होंने सोचा कि कुछ ज़्यादा ना हो जाए, इसलिए वो उनके साथ ही सो गए।
फिर उस वक्त समझा केसिया ने कि उसके फादर बुरे इंसान नहीं है, बल्कि वो तो उसकी बहुत केयर करते हैं। बस वो एक मिसअंडरस्टैंडिंग थी कि उसके फादर बुरे हैं। फिर वो दोनों साथ में सो गए और उन्होंने केसिया ने अपने फादर को देखा कि वो कितने बड़े दिल के इंसान हैं। जब उन्होंने उनके हार्ट के ऊपर सोआ और तो उन्होंने सुना कि कितने अच्छे हैं वो उनके फादर। दैट्स ऑल ओवर। यही थी आज की स्टोरी लेजेंड्स। कैसी लगी आपको स्टोरी? कुछ मिसिंग हो तो आप प्लीज कमेंट डाउन। ओके, गुड बाय लेजेंड्स।